नमस्कार दोस्तों, आपको मेरे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कफलेस कफलेट एसएफ टेबलेट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये लोजेंजेस है। इसका साइड इफेक्ट क्या है, इसके यूज क्या है, इसमें केमिकल कांस्टेंट क्या है, इनको हम किस किस कंडीशन में ले सकते हैं, हम आपको सब कुछ बताएंगे। तो वीडियो को इन तक देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। जी दोस्तों, ये जो है वो है कफलेट एसएफ के नाम से, जो कि लॉजेंजेस फॉर्म में है। और ये एक स्ट्रिप है वो 6 इसमें लॉजेंजेस निकलती हैं, आप देख सकते हैं। और अगर हम बात करें इसके ब्रांड की, तो ये हिमालय का ब्रांड है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अच्छा ब्रांडेड कंपनी है। और अगर हम बात करें इसकी एमआरपी की, तो जो इसकी एमआरपी है वो है 25 रुपये। जी हाँ दोस्तों, 25 रुपीज का आपको पूरा स्ट्रिप मिल जाए, मीन्स आपको 25 रुपए की 6 टेबलेट मिल जाएंगी। किसी भी मेडिकल या फार्मेसी से आप इसको आसानी से ले सकते हैं। अब हम बात करें इसके कंपोजिशन की, तो इसमें जो कंपोजिशन है वो कुछ इस प्रकार है, आप देख सकते हैं। इसमें हरित की है, और इसमें मरीचा है, एस टी है, और इसमें कुछ पाउडर भी इंक्लूड किए गए, जैसे पिपरमिंट सत्तू है और लवंग है। ये काफी कुछ इलायची वगैरह है इसमें, ये सब इंक्लूड किया गया। आप देख सकते हैं इसमें ये सब दिखाया गया है। और अगर हम बात करें इसको किस किस कंडीशन में यूज कर सकते हैं, तो ये जो है कफलेट एसएफ लोजेंजेज है, इसको हम मोस्टली जो है इसको आप देख सकते हैं कफ, फेरेंजाइटिस, सोर थ्रोट और इरिटेशन। कभी कभी क्या होता है, हमारा जो ये गर्दन होती है या हमारी जो एयर पाइप होती है, तो उसमें क्या होता है कि इरिटेशन मीन्स खुजलाहट या सहलाहट सी महसूस होती है। तो इससे लेने से हम उसको दूर से कर सकते हैं। या बहुत ज्यादा खांसी आती है, तो इसके यूज से हम उसको दूर कर सकते हैं। और इसमें बहुत सारी और भी कंडीशन है, जैसे क्या होता है कि जब हमारी आवाज देखा होगा कि चेंज हो जाती है एलर्जी की वजह से, या आवाज आना बंद हो जाता है, तो उसमें भी हम इसको यूज करते हैं। तो मेरी क्या होती है, वॉइस है वो आराम से फिर साफ हो जाती है। यह हमारे थ्रोट है, थ्रोट में पेन होता है, तो उस पेन में रिलीफ के लिए भी हम कफलेट एसएफ लोजेंजेस का यूज कर सकते हैं। टॉन्सिलाइटिस, लेरेंजाइटिस में भी इसका हम यूज कर सकते हैं। और अगर हमें अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कोई प्रॉब्लम है, तो उसको भी हम, या अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है जिसे यूआरटीआई के नाम से जानते हैं, तो उसको भी इससे ट्रीट कर सकते हैं कफलेट एसएफ लोजेंजेस से। जी हाँ दोस्तों, अब हम बात करते हैं, इसमें जो एक टेबलेट है वो 12 ग्राम की एक लोजेंजेस आती है। अब हम बात करते हैं इसकी यूज कैसे करना है। तो इसका यूज करना है, आपको क्या करना है, एक लोजेंजेस को मुंह में रखे रखना है, जिससे क्या होगा, वो धीरे धीरे मुंह में ही डिजोल्व होता रहेगा। इसको आपको पार्टनर के साथ निगलना नहीं है, इसको धीरे धीरे टॉफी की तरह चूसना है। धीरे धीरे क्या होगी, ये मुंह में ही, माउथ में ही डिजोल्व हो जाएगी। आप इसको एवरी 3 से 4 घंटे में, तो प्रत्येक 3 से 4 घंटे में एक लोजेंजेस को आप चूस सकते हैं। यानी कि आपको दिन में 3 से 4 टेबलेट भी ले सकते हैं। लेकिन मोस्टली क्या होता है कि इसको 2 से 3 बार ही यूज किया जाता है। ये बहुत ही अच्छी है। सबसे बड़ा ये है कि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, क्योंकि ये पूरी तरीके से आयुर्वेदिक मेडिसिन है। जी हाँ दोस्तों, इसीलिए इसमें कोई भी साइड इफेक्ट नहीं आता है। तो आप इसको, इसका यूज भी सेफ है। और इसका जो हनी फ्लेवर्ड में आपको ये मिल जाएगी। सबसे बड़ी बात ये है कि इसको शुगर पेशेंट मीन्स डायबिटिक पेशेंट जो हैं वो भी इसका यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये पूरी तरीके से शुगर फ्री टेबलेट है। जी हाँ दोस्तों, इसीलिए आप जान सकते हैं एसएफ लिखा हुआ है, इसका मतलब शुगर फ्री। ये पूरी तरीके से शुगर फ्री लोजेंजेज है। तो इसमें इसको क्या है कि जो शुगर के पेशेंट हैं, जो डायबिटिक पेशेंट हैं, जिनको डायबिटीज हुआ है, तो उनको भी ये यूज में ला सकते हैं। वो इसका यूज आसानी से कर सकते हैं और अपने फेरेंजाइटिस, लेरेंजाइटिस या जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है उसको आसानी से ट्रीट कर सकते हैं। किसी किसी को खांसी आती है तो उसको भी
और कभी कभी क्या होता है देखते हैं हम कि गला बैठ जाता है, जिसे बोलते हैं गला बैठ गया, तभी गले से आवाज नहीं निकलती है, तो उसको भी गले बैठने को भी सही करने के लिए हम कफलेट एसएफ टेबलेट का यूज कर सकते हैं। ये हिमालय का ब्रांड है, बहुत ही अच्छा ब्रांड माना। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा। दोस्तों इस टॉपिक को यहीं पे वाइंड अप करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए इंडियन फार्मा टेक। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।